इस वीडियो के फनी कमेंट्स के मजे लो, अच्छी लगे तो लाइक ठोक कर जाना। देखो दोस्तों, नई खाने की चीज दिखाते हैं तुम्हें। देखो देखो किस चीज पे पैर रखा मैंने? देखो, खाने की नई चीज मिल गई आज। मम्मी की चप्पल पे। रुको जरा, देखो, तो चलिए शुरू डर करते गया। हैं। पीने की चीज को खोल के नहीं रखते। बात तो सही है। घर का पूरा बोझ बेटी उठा रही है। वाह, बाप चलाए सैलून, बेटी दिखाए बैलून।